કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રી અમિત શાહનો નકલી વીડિયો વાયરલ કરવા મામલે તપાસ ટીમો એક્શનમાં આવી છે અલગ અલગ ટીમો દ્વારા આ મામલે તપાસ કરવામાં આવી રહી છે ત્યારે અમદાવાદ સાયબર ક્રાઈમ બ્રાન્ચે બે આરોપીની ધરપકડ કરી છે સતીશ વણસોલા અને આર બી બારિયા નામના બે આરોપીની અમદાવાદ સાયબર ક્રાઈમ બ્રાન્ચે ધરપકડ કરી હતી બંને આરોપી પર અમિત શાહની પાલનપુર અને લીમખેડાની સભાના વિડીયો એડિટ કરીને વાયરલ કરવાનો આરોપ છે સૌથી મોટી અને ચોંકાવનારી વાત તો એ છે કે ઝડપાયેલ બંને આરોપી રાજકીય પાર્ટી સભાના વિડીયો એડિટ કરીને વાયરલ કરનાર બે શખ્સોની સાયબર ક્રાઇમ બ્રાન્ચે ધરપકડ કરી છે જેમાં એક આરોપી નું નામ સતીશ વણસોલા છે જે જીગ્નેશ મેવાણી નો પીએ છે જ્યારે બીજાનું નામ આરબી બારૈયા છે જે આમ આદમી પાર્ટી નો કાર્યકર છે अहमदाबाद सिटीज साइबर क्राइम ब्रांच अपने सोशल मीडिया सेल के अंदर सर्वेलेंस के दौरान एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसके आगे की तपास करते हुए ये पता चला कि दो फेसबुक प्रोफाइल होल्डर मेनली एक सतीश बंसोला करके हैं और एक राकेश बारिया करके हैं उन्होंने फेसबुक प्रोफाइल से माननीय केंद्रीय मंत्री मंत्री का जो सभा का वीडियो है उसे एडिट करके एडिटेड वीडियो अपने सोशल मीडिया हैंडल के थ्रू पोस्ट किया और उसे वायरल किया है उसके अनुसंधान साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन में कल कल एक वन ए फाइव में फाइव फोर सिक्सटी और वन सेवेंटी और आई डी एप के हेतर ये फरियाद नोधाई है और ये दो आरोपी की धरपकड़ करने में आई है कंटेंट क्या है वीडियो में और दोनों आरोपियों की प्रोफाइल क्या है प्राथमिक तपास के दरमियान ये पता चला कि दोनों राजकीय आगेवान हैं और आगे की उसमें जांच चालू है वीडियो का कंटेंट जो सभा में आरक्षण के बारे में केंद्रीय गृह मंत्री जी का जो निवेदन था उसको एडिट किया गया है उसको तोड़ मरोड़ के जोड़ के ओरिजिनल वीडियो से छेड़खानी करके एक एडिटेड वीडियो इन्होंने अपलोड किया है अपने फेसबुक प्रोफाइल पर प्राथमिक तपास में ये वीडियो हमें मिला है कि ये फेक है और ओरिजिनल वीडियो भी आ, मिला है और सोशल मीडिया के माध्यम से भी ओरिजिनल वीडियो पोस्ट भी करने में आया है और इनका एडिटेड वीडियो भी हमें मिला है और इसे आगे हम एफ में भेजने वाले हैं इनके वा, मोबाइल फोन को भी एफ जांच में भेजने वाले हैं ताकि इसमें आगे ये वीडियो कहाँ से जनरेट हुआ और किस कितना में सर्कुलेट हुआ है उसके बारे में हम भराई कर सकते हैं ये कौन से कौन से जुड़े हुए हैं वो पता चला है मैम कौन से की अभी हमारे उसमें जा रही है। और तो, इसमें एक दिल्ली पुलिस में एक एफ आई आर होती है और आगे की एफ आई आर आज अहमदाबाद सिटी में नोट है